गेम स्टार्ट होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लोग गेम को स्टार्ट करते हैं। पहले हम एक बॉक्स को ट्रक में लोड करेंगे। बॉक्स को ट्रक में लोड करना है। पहले इस बॉक्स को उठाएंगे और ट्रक में रख देंगे। तो चलो लिफ्ट करते हैं। ये फर्स्ट लेवल कंप्लीट। अब हम इस मिट्टी को स्प्रेड आउट करेंगे। चलो लेट्स स्टार्ट। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कंप्लीट।